بسم الله الرحمن الرحيم. میں بزرگ دوستوں حضرت قاری احمد فلاحی صاحب تشریف لا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے تلاوت کو قبول فرمائے، اس کے انوارات سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے. قریب آ جائیں بھائی. اللہ قاری صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کے علم میں عمل میں خوب برکت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد ویاک نستعین، والصلاة والسلام علی سیدنا وشفیعنا وحبیبنا وسندنا ومولانا محمد الذی ارسله اللہ بالحق بشیرا ونذیرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا، وعلى اله واصحابه الذين امنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه، اولئك حزب الله، الا ان حزب الله هم المفلحون. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والهكم اله واحد، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، صدق اللہ مولانا العظیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: من صام رمضان او قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، او كما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صدق رسوله النبی الکریم. ونحن على ذلك لمن الشاهدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین. میرے محترم دوستو اور بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم، اللہ کا احسان، اللہ نے پھر ایک مرتبہ بلیکبن کی جامع مسجد میں ہم سب کو جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. پورا مجمع آمین کہے. اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے، اور اس پر آمین کہے. اللہ نے اپنے مبارک گھر میں جمع کیا، اللہ ہم کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے. میرے پیاروں، ماشاءاللہ آپ لوگوں نے جو تلاوت قرآن پاک کا معمول بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالی سب کی تلاوت کو قبول فرمائے. اور جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ ہے کہ ہر حرف پر 10 نیکی ملتی ہے، اللہ تعالی وہ ساری نیکیاں ہم کو عطا فرمائے. میرے پیاروں، اس وقت ضروری بات آپ کے سامنے یہ کرنا ہے کہ یہ رمضان کا مبارک مہینہ، بولو الحمدللہ، بہت پیارا مہینہ، اللہ کی قسم یہ مہینے سے بڑھ کر کوئی مہینہ نہیں. اور ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے بارے میں بہت بہت پیاری پیاری باتیں فرمائی. اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ رحمت کا عشرہ مکمل ہو گیا. دعا کرو کہ اللہ وہ رحمت ہم کو نصیب فرمائے. اور ابھی ہم مغفرت کے عشرے سے گزر رہے ہیں، اس عشرے کے گزرنے سے پہلے اللہ ہم سب کو مغفرت عطا فرمائے. اور آخری عشرے میں ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ میرے امتیوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، تو دعا کرو اللہ وہ دولت بھی ہم کو نصیب فرمائے. اللہ کی قسم یہ مہینہ بہت ہی مکرم، بہت ہی محترم مہینہ ہے. آپ کو صرف اتنی بات بتاؤں کہ رمضان، ساتھ میں بولو نا، کون سا مہینہ؟ رمضان. یہ مہینہ کون سا؟ رمضان. یہ عربی زبان میں رمضان آپ نے سنا ہوگا، رمضان کے معنی آتے ہیں کسی چیز کو جلاؤ. بولو کسی چیز کو جلاؤ، اور اس کو بالکل راکھ کر دو، پاؤڈر بنا دو اور ہوا میں اڑا دو. میں رمضان، رمد یرمد ترمید، عربی زبان میں کسی چیز کو جلانا اور جلانے کے بعد اس کو بالکل راکھ کر دینا اور ہوا میں اڑا دینا. تو یہ رمضان کو رمضان کیوں کہتے، یہ رمضان کو رمضان کیوں کہتے؟ علماء کرام نے لکھا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو جمع کرتا. بولو اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو جمع کرتا، اور جیسے رمضان کا مہینہ آتا ہم روزے رکھتے، ہم بھوکے رہتے، ہم پیاسے رہتے، ہم تراویح پڑھتے، اللہ ہمارے گناہ
گناہوں کو جلاتا جاتا جلاتا جاتا، اتنا اللہ ہمارے گناہوں کو جلاتا کہ ہمارے گناہ پاؤڈر کی طرح ہو جاتے، اللہ ہوا میں اڑا دیتا، اور اللہ فرماتا جاؤ یہ میرا بندہ ایسا ہو گیا اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. یہ بہت پیارا مہینہ اللہ نے ہم کو عطا کیا. اللہ یہ مہینے کی قدر کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اس لیے یہ مہینے میں اگر ہم دو تین کام کریں گے برو انشاءاللہ. یہ دیکھو میں نے آپ کو رمضان کا ترجمہ بتایا، علماء کرام نے بتایا، اللہ ہم کو رمضان کی حقیقت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ کو بغداد کا ایک واقعہ سناؤں. کہاں کا واقعہ؟ بغداد کا. آپ کو معلوم ہے بغداد میں بہت بڑے اللہ کے ولی، ساتھ میں کہو گے آپ سب جانتے، پیران پیر، عالم ربانی، فیض سبحانی، بولو نا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ. وہ ایک مرتبہ بس رمضان کا مہینے کا چاند نظر آیا اور کوئی شخص آئے، دوڑتے دوڑتے آئے. حضرت پیران پیر تو مسجد کے امام تھے بھائی، بغداد کی جامع مسجد کے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ امام تھے. اب کوئی دوڑتا دوڑتا آیا، کہنے لگا حضرت، مغرب کے بعد کا وقت تھا، آخر کہنے لگا حضرت رمضان کا چاند نظر آیا، رمضان کا چاند ہو گیا، یعنی اب آج رات کو تراویح ہوگی اور کل سے روزہ شروع ہوگا. تو پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی آنکھوں میں آنسو آئے. ہمارے آنکھ میں تو کبھی آنسو نہیں آتے، وہ پیران پیر کی آنکھوں میں آنسو آئے اور فرمایا یہ مت کہو کہ رمضان آ گیا، یہ کہو میرے اللہ کا مہینہ آ گیا ہے، میرے اللہ کا مہینہ آ گیا. تو جو آنے والے تھے نا، انہوں نے کہا حضرت یہ رمضان کا مطلب کیا ہے؟ یہ رمضان کا مطلب کیا ہے؟ بھائی ہم ہوتے جیسا ابھی ہم نے ترجمہ بتایا، رمضان کا مطلب کیا؟ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کل صبح کی نماز ہمارے ساتھ میں پڑھنا، کل فجر کی نماز ہمارے ساتھ میں پڑھنا، نماز کے بعد ہم بتا دیں گے کہ رمضان کا ترجمہ کیا ہے. تو وہ شخص باہر جا کر کہنے لگا اتنے بڑے حافظ، قاری، عالم، مفتی شیخ عبد القادر، ان کو رمضان کا ترجمہ نہیں معلوم، ان کو رمضان کا ٹرانسلیشن نہیں معلوم کہ مجھے کہا کہ ٹمورو یعنی کل آنا اور وہ بھی فجر کی نماز میں آنا. لیکن انہوں نے جس کے سامنے کہا اس شخص نے اتنا پیارا جواب دیا، ارے ہمارے حضرت کو رمضان کا ترجمہ معلوم ہے. پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے حافظ بھی ہے، قاری بھی ہے، عالم بھی ہے، مفتی بھی ہے، مجدد بھی ہے، انہیں رمضان کا ترجمہ معلوم ہے، لیکن وہ کوئی جواب نہیں دیتے جب تک خواب میں اپنے نبی سے مشورہ نہیں کر لیتے. وہ اللہ کے ولی تھے. دوسرے دن ایسا ہی ہوا، جیسے فجر کی نماز پڑھائی، خود پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پوچھتے ہیں، خود پوچھتے ہیں کہ وہ کہاں ہے، این السائل، ارے وہ جو سوال پوچھنے والا تھا وہ کہاں چلا گیا جو رات کو مجھے سوال پوچھ رہا تھا. تو وہ شخص تو کھڑے تھے، کہا کہ میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ وہ رمضان کا ترجمہ کیا. سب کہہ دو سبحان اللہ کہہ دو. پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی آنکھوں میں آنسو آئے. کہا میں نے میرے نبی سے پوچھا، بولو سبحان اللہ، میں نے میرے نبی سے پوچھا کہ رمضان کا کیا مطلب ہے. میرے نبی نے فرمایا رمضان میں پانچ حروف ہے. بولو رمضان میں، آپ لوگوں کو بھی تو اتنا تو انداز ہوگا نا، بولو نا رمضان میں پانچ حروف ہے. نمبر ایک را، بولو نمبر ایک را. اب سنتے جانا ہمارے نبی نے کتنے پیار سے فرمایا. ہمارے آقا تاجدار مدینہ بولو نا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے نبی نے فرمایا، پیران پیر فرماتے، میرے نبی نے فرمایا رمضان میں پانچ حروف ہے جس میں سب سے پہلے را. اس کا مطلب ہے رمضان کے پہلے دس دن آئیں گے رحمتیں لے کر آئیں گے. را سے رحمت. اس کے بعد کیا ہے آپ بولو گے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. بولو نا میم، بولو نا نمبر دو کون سا حرف ہے؟ میم. کیا فرمایا؟ ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی کو خواب میں فرمایا، نمبر ایک رہا جس سے پتا چل گیا یہ مہینہ آئے گا، پہلے دس دن رحمتیں لے کر آئے گا، نمبر دو میم ہے، اس کا مطلب ہے دس دن آنے والے ہوں گے مغفرتیں لے کر آئیں گے. ابھی جو دس دن گزر رہے وہ مغفرت والے. اور پھر ہے ضاد. بولو نمبر تین کیا ہے؟ ضاد. پیران پیر نے پوچھا ہمارے نبی کو ضاد کا کیا مطلب ہے؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا ضاد کا مطلب ہے ضمانت، یعنی گارنٹی، یعنی آخری عشر آئے گا گارنٹی ہے کہ میرا امتی جہنم سے آزاد ہو جائے گا. تو را، بولو را رحمت، میم مغفرت، ضاد
हक जमानत और गारंटी, इसी को हमारे नबी ने फरमाया قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اوله رحمه واوسطه مغفره واخره عتق من النار। हमारे आका ताजदार मदीना बोले ना मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमजान के पहले 10 दिन आएंगे रहमतें लेकर आएंगे, दूसरे 10 दिन आए हैं मगफिरतें लेकर आए हैं, आखिरी 10 दिन आएंगे बोलो इंशाअल्लाह हम सबके लिए जहन्नम से आजादी का परवाना लेकर आएंगे। तो रा से रहमत, मीम से मगफिरत, दाद से जमानत, गारंटी। अब कौन सा हर्फ आया बोलो ना, अलीफ। वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने ख्वाब में पूछा मेरे प्यारे नबी अलीफ का क्या मतलब है। सुनना बहुत तवज्जो देना, ये पॉइंट के लिए मैंने ये बात शुरू की। हमारे नबी ने फरमाया अब्दुल कादिर सबको कह दो ये रमजान का महीना है और इसमें जो अलीफ है वो बता रहा है कि उल्फत को जिंदा करो। किसको जिंदा करो? नहीं आवाज नहीं आ रही, बोलो किसको जिंदा करो? उल्फत में। इसलिए बता रहा हूँ कि पीर ने ख्वाब में कहा हाँ मेरे प्यारे नबी अलीफ का मतलब उल्फत यानी मोहब्बत, यानी हम आपस में मोहब्बत करें। हमारे नबी ने फरमाया नहीं मोहब्बत तो करते हैं, मोहब्बत तो करते हैं, अलीफ से उल्फत है। मोहब्बत और उल्फत में फर्क है भाई। हम लोग जो यहाँ जमा है मोहब्बत, अरे बोलो हम लोग जो जमा है वो भाई, आप मेरे को यहाँ बिठाए हो, मैं आपको बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, ये मोहब्बत है। बताओ ना हमारी आपकी कौन सी दुश्मनी है भाई? मेरी आपके साथ कोई दुश्मनी है ना? कोई माल का मामला, ना कोई जमीन का मामला, ना कोई कारोबार का मामला, ना हम साथ में रहते हैं, ना हम साथ में उठते बैठते। भाई मैं आ गया, आप आ गए, आप बड़ी मोहब्बत के साथ यहाँ बैठे, मैं मोहब्बत के साथ बैठा। हमारे नबी ने फरमाया ये महीना मोहब्बत तो है, मोहब्बत के बाद उल्फत है। उल्फत के माने आते हैं, मोहब्बत के माने आते दोस्त आगे बढ़े, दोस्त को गले लगा ले। उल्फत के माने आते हैं कोई आगे बढ़े और अपने दुश्मन को गले लगा ले। ये महीना उल्फत का है, बोलो ये महीना। हाँ बहुत सारे हम में होते कोई किसी से बात नहीं करता, कितनी बहनें और माएँ हमारी बेटियां होती किसी से बात नहीं करते। अब रमजान का महीना आ गया, जाओ आप उनके पास, जाओ उनको जाकर कहो कि 4 महीने हो गए, 5 महीने हो गए हम आपस में बातें नहीं करते, मुझे नहीं मालूम। जाकर कहो कि मुझे नहीं मालूम गलती तुम्हारी है या गलती मेरी है, लेकिन रमजान का महीना आया, अल्लाह के वास्ते मुझे माफ कर दे। अब सामने वाला माफ करे या ना करे, लेकिन अल्लाह की कसम अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर देगा। इसलिए आखिरी हर्फ कौन सा आता है? नून। और हमारे नबी ने क्या फरमाया? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया रा से रहमतें मिल गई, मीम से मगफिरत मिल गई, ज़ाद से जमानत मिल गई कि अल्लाह आखिरी अशरे में जहन्नम से आजाद करेगा। अरे अलीफ से उल्फत मिल गई। फिर हमारे नबी ने फरमाया आखिर में है नून। नून का मतलब है नूर खुदावंदी, नूर मोहम्मदी। ये 4 बातों पर अमल कर ले, अल्लाह अपने खास नूर से, प्यारे नबी के मुनव्वर कुरान और हदीस से अल्लाह हमारे दिलों को मुनव्वर कर देगा। तो मेरे प्यारे आज कौन कौन तैयार है रमजान के हुरूफ पे अमल करने के लिए? भाई करेंगे ना इंशाअल्लाह। रहमत का आशरा मुकम्मल हो गया, अब अल्लाह से मगफिरत मांगे, आखिरी आशरे में अल्लाह से जहन्नम से आजादी मांगे और उल्फत कायम करें। क्या कायम करें? करेंगे उल्फत कायम करेंगे इंशाअल्लाह। मेरे को तो कभी कभी बोलते बोलते, यहाँ तो बड़े हजरत बैठे हैं लेकिन बोलते बोलते बहुत शर्म आती है कि उल्फत रहम मोहब्बत हम खुद अपने ऊपर न करें किसी और पे क्या करेंगे। मेरे दोस्तों आज मैं बहुत ज़रूरी बात आपको बता रहा हूँ, बोलो करोगे इंशाअल्लाह? तीन काम नहीं बोलो ये रमजान में इरादा पक्का इंशाअल्लाह। कौन कौन तैयार है हाथ ऊपर करें ना भाई, इरादा पक्का इंशाल्लाह। पहला काम ये जितना हमारा मजमा बैठा है ना, बहुत बहुत जरूरी है, वेरी इंपॉर्टेंट, इतना जरूरी है कि यकीन बना लो करने धरने वाली जात। आवाज नहीं आ रही आपकी? रोजा लगा आपको तो जरा अल्लाह का नाम बोलोगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा, करोगे ना इंशाल्लाह? पहली बात यकीन बना लो भाई, करने धरने वाला कौन? आवाज नहीं आ रही, पूरा मजमा बोले ना, करने धरने वाला कौन? सब मेरे साथ में कहेंगे हम सब का पैदा करने वाला कौन है? बोलो अल्लाह ही। हमें खिलाने वाला कौन है? अल्लाह ही। हमें पिलाने वाला कौन? अल्लाह ही। अरे मुझे बोलने की ताकत देने वाला कौन? अल्लाह ही। आपको सुनने की ताकत देने वाला कौन? अल्लाह ही। रात को दिन में, दिन को रात में बदलने वाला कौन? अल्लाह ही। इज्जत देने वाला कौन? अल्लाह ही। जलील करने वाला कौन? अल्लाह ही। अमीर बना वाला कौन?
साथ में सामने, अमीर बनाने वाला कौन है, गरीब बनाने वाला कौन है, रात को दिन में दिन को रात में बदलने वाला कौन है, अल्लाह ही जिंदे को मुर्दा फिर मुर्दे को जिंदा करने वाला कौन है। पढ़ो ना मेरे साथ में, अल्लाह जल्ला जलालुहु ने फरमाया तूलिजुल लैला फिन्नहार व तूलिजुन نغار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب। अल्लाह फरमाते रात को दिन में बोलो कौन बदलेगा, हाँ सब कुछ करने धरने वाला कौन। और मैं पूरे मजमे को आज कसम खा कर कहता हूँ कि एक बार अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन बना देगा। भरोसा रखो, किस पे भरोसा करो, अल्लाह पर। आपको एक अजीब वाक्या सुनाऊं, शायद आपने सुना होगा नहीं सुना होगा। आपको मालूम होगा इंडिया में एक जगह है अजमेर। कौन सी जगह? अजमेर, जहाँ बहुत से लोग जाते हैं। वहाँ अल्लाह के वली आराम कर रहे हैं जिनका नाम है हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। बोलो क्या नाम है? हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन। हाँ मेरे दोस्तों, लोग जाते हैं मालूम नहीं अजब अजब खुराफात करते, अल्लाह हिफाजत फरमाए, लेकिन कोई इनकी ज़िंदगी को तो पढ़े, या अल्लाह के वली। बोलो ना कौन? हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। आपको मालूम है एक मर्तबा उन्होंने अपनी खानकाह में, भाई उनकी खानकाह थी, खानकाह में ऐलान किया कि चलो हमें जाना है। अब उस वक्त खानकाह में 40-50 आदमी थे, भाई 40-50 थे। कहा कि हजरत कहाँ जाना? कहा कहाँ जाना है मुझे मत पूछो, सब लोग अपना सामान तैयार करो, बर्तन तैयार करो, कपड़े तैयार करो। जब सब लोगों की तैयारी हो गई, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने कितने प्यार से फरमाया हम सबको जाना है, इसलिए कि हमें पता चला कि यहाँ बहुत सारे इलाके हैं जहाँ लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं, रोज़ा नहीं रखते हैं, ज़कात नहीं देते हैं, हज नहीं करते हैं, तो हमें इसकी मेहनत करना है। चलो हम सब मिल के चलेंगे, साथ में जाएंगे, गली गली जाएंगे, शहर शहर जाएंगे, गांव गांव जाएंगे, करिया करिया जाएंगे, देहात देहात जाएंगे। पता चला है कि नमाज नहीं है, रोजा नहीं है, जकात नहीं है, हज नहीं है, और कयामत में अल्लाह हमसे पूछेगा कि तुम्हारे करीब में ये सारे गांव नमाज नहीं पढ़ते थे, तुम उन गांव में क्यों नहीं गए थे? ये सवाल होगा कि नहीं होगा? अरे बोलो ना, होगा कि नहीं होगा? जब ये सवाल होगा कि गांव में नमाज नहीं पढ़ता था, वो फलां जगह कोई नमाज नहीं पढ़ता था, तुझे पता चला तो क्यों नहीं गया, तो ये सवाल नहीं होगा कि तेरी बीवी नहीं पढ़ती थी? तूने कभी बीवी को समझाया? कभी अपने बच्चे को समझा? हालांकि ये जिम्मेदारी है, अल्लाह की कसम ये जिम्मेदारी है, भलाई का हुक्म देना और बुराइयों से। अब हमने क्या समझा ये तो तबलीग वालों का काम है, ये तो दावत वाले का काम है? ना मेरे प्यारों, हम पर जैसे नमाज फर्ज होती है, हम पर जकात फर्ज होती है, हम पर रोजा फर्ज होता है, हम पर हज फर्ज होता है, इसी तरह भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, ये भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अल्लाह ने फरमाया, पढ़ो ना मेरे साथ में याद हो तो, अल्लाह ने फरमाया कुंतुम खैरा उम्मा उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते ये आखिरी उम्मत मेरी बेहतरीन उम्मत है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते भलाई का हुक्म देने वाले, बुराइयों से रोकने वाले हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, नाम याद है ना? हाँ, गांव गांव, इलाका इलाका, देहात देहात, करिया करिया जा रहे, एक ही मकसद है, लोग क्या करें? और बोलो ना ये फर्ज है कि नहीं फर्ज है? नमाज, बोलो ना नमाज, ये सब इस्लाम की बुनियाद है, कलमा, नमाज, रोजा, जकात, हज। खुद हमारे नबी ने फरमाया काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लाम अला खम्स शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व इकामिस सला व इताइज ज़का व हज्जिल बैत व सौम रमजान। हमारे आका मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बड़ी बड़ी बुनियादी बातें इस्लाम में पांच। नंबर एक कलमा तैयबा बोलो ला इलाहा, फिर नमाज, फिर रोजा, फिर जकात और फिर हज। तो मेरे प्यारों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कितने साथियों के साथ चले? 40, 45, 50 जितने भी होंगे सबको लेकर चले। आपको मालूम है जहां गए, बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, दीन की मेहनतें हुई। एक जगह पर बड़ा अजीब वाकया हुआ कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, वो छोटे छोटे गाँव थे,
देहात थे, वो हमको यहाँ ब्लैकबर्न में बैठ के समझ में नहीं आएगा। वो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कोई गांव में एंटर हो रहे, उनके साथ में 40-45 लोग हैं। जैसे एंटर हो रहे तो देखा सारे गांव वाले तो बाहर आके खड़े, जो गांव का मेन गेट होता है जिसे एंटर होना होता, वहां देखा कि सब मर्द तो वहां खड़े, कुछ औरतें खड़ी है, बच्चे खड़े, उनका सब सामान पड़ा। तो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने बड़े ताज्जुब से कहा कि मैं तो तुम्हारे गांव में आ रहा हूं ताकि बताऊं कि नमाज क्या है, रोजा क्या है, ज़कात क्या, हज क्या, तुम सबके सब बाहर आ गए। तो गांव के कुछ बड़े बड़े लोग आए, कहा हजरत वो बात बराबर है, आप आए हैं, लेकिन हमारा गांव और जंगल, बोलो हमारा गांव और दोनों मिला हुआ है, बोलो दोनों। और कहा हमको खबर मिली है सुबह में जंगल में आग लग गई है भाई, सुबह में जंगल में, और जब जंगल में आग लगती है तो दरख्त से दरख्त और लकड़े से लकड़ा और पत्ते से पत्ता इतनी तेजी के साथ आग लगती है कि सारे गांव के बड़े बड़े रोकर कहने लगे हजरत आप कुछ दुआ करें, इसलिए जंगल में आग लग गई है, वो जब आग बढ़ेगी तो हमारे गाँव में आएगी, हमने तो जरूरी चीजें लेके आ गए, बाकी हमारा घर भी बर्बाद हो जाएगा, हमारे खेत बर्बाद हो जाएंगे, हमारे बाग बर्बाद हो जाएंगे, हमारा घर का सारा सामान बर्बाद हो जाएगा, वो तो हम अपने बीवी बच्चों को और थोड़ी चीज लेकर आ गए, हजरत वो आग आएगी तो किसी को बख्शने वाली है नहीं। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने देखा, कहा चलो चले गांव में चले। कहा चले? गांव में। तो गांव वालों ने कहा आपको जाना है तो जाओ, बाकी हमारी हिम्मत तो नहीं होती। उस वक्त हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का एक जुमला निकला था, आग नहीं जलाती, साथ में बोलो आग नहीं जलाती जब तक आग का पैदा करने वाला उसे हुक्म नहीं देता है। जब तक आग का पैदा करने वाला, मैं आग के अंदर अगर हम समझ रहे कि आग जलाती है, नहीं, जब तक आग का पैदा करने वाला हुक्म नहीं देता वहां तक आग में हिम्मत नहीं कि जलाए। अगर आग को जलाना होता तो हजरत इब्राहिम को जलाती। हजरत इब्राहिम 40 days 40 nights आग में थे, लेकिन बताओ ना हजरत इब्राहिम ने आग को महसूस किया या आग ने हजरत इब्राहिम को पकड़ा? अल्लाह ने फरमा दिया इब्राहिम। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हमने फरमाया आग ठंडी हो जा, मेरे इब्राहिम पर सलामत वाली बन जा। हजरत इब्राहिम फरमाते 40 दिन और 40 रात सारी दुनिया समझी मैं आग में था, मैं आग में न था, मैं तो अल्लाह के बाग में था, मैं तो अल्लाह के बाज। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती वो यकीन वो तवक्कुल जो न मेरे पास है ना आपके पास है, बस वो आगे बढ़े। साथ साथ में कितने मुरीदीन थे, चाहे वो मुरीदीन भी पक्के थे जो चले, बाकी हम तो देखते हैं मुरीदीन सिर्फ दस्तरखान पे ही मिलते हैं। चले चले माशाल्लाह। और गांव वाले कुछ कहे नहीं नहीं हजरत नहीं जाना, कोई कहे जाना, कोई कहे चलो, कोई कहे। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने अपने कदम बढ़ाए बढ़ाए और मुरीदीन साथ में चलते गए। मेरे प्यारो वो वक्त आ गया कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती एकदम मिडल ऑफ वो गांव का बिल्कुल मिडल में पहुंच गए और सामने से आग के शोले दिख रहे, यानी जंगल से आग निकल के गांव की तरफ आ रही है। वो बड़े बड़े आग के शोले, फायर जो हमने कभी देखा नहीं होगा, इतने आग के शोले। अब तो जो मुरीदीन थे ना वो भी कहने लगे हजरत अब आगे मत जाना, अब रिटर्न हो जाओ, वापस हो जाओ, अब आगे मत जाना, आग लग गई है। सारे गाँव वाले भी पीछे पीछे दूर खड़े रहे, आवाज दे रहे कि हजरत आ जाओ। उस वक्त हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती झुके, बोलो क्या किए, झुके और अपना यो जो जूता चप्पल, क्या बोलते आप लोग, यही बोलते ना जूता या चप्पल जो भी होगा, वो चमड़े का तो वो भी फटा हुआ था, तो निकाला, यूं निकाला और यूं आग की तरफ यूं फेंका, बोलो आग की तरफ। भाई आप फेंकोगे कितना, हम भाई आज मैं भी अगर जूता और चप्पल फेंकू कितना दूर जाएगा, हमारे पास इतनी ताकत तो है नहीं कि आग तक चले जाए, भाई आग के धुएं कहां से कहां जा रहे। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती झुके और झुकने के बाद अपना जूता निकाला या चप्पल निकाली, चमड़े का जूता वो भी फटा हुआ, यूं निकाल के यूं आग की तरफ फेंका। जैसे आग की तरफ फेंका, अल्लाह की कसम आज भी किताबों में लिखा, वो जूता जमीन पर आता उससे पहले अल्लाह ने आग को बुझाकर खत्म कर दिया। आग बिल्कुल खत्म हो गई और जब आग बिल्कुल खत्म हो गई, ठंडक होने लगी, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती वही खड़े। अब तो सब लोग जमा हो गए, सारे मुरीदीन जमा हो गए, सारा गांव जमा हो गया। हजरत ने फरमाया जाओ जंगल की तरफ जाओ, उस अल्लाह की कसम जिसने आग बुझाया है, जाओ जंगल में जाकर देखो कि क्या नुकसान हुआ। वो कुछ लोग दौड़ते दौड़ते गए, कहा हजरत आग लगी नहीं है,
ऐसा हो गया जंगल में कोई पत्ता कोई दरख किसी के ऊपर कोई दाग धब्बा, अब सारे गांव वाले जमा। अब तो बताओ ना, सब हजरत हजरत ही बोलेंगे ना। क्या कहा मालूम, गांव वालों ने कहा हजरत आप एक काम करें, यहीं पे रह जाए यहाँ पे आप। तो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने कहा मैं यहाँ रहूँ नहीं, मैं नहीं रह सकता। इसलिए कि आप सबको मालूम है बहुत बड़ी बात है वो, अगर हम अभी करने जाएंगे तो एक डेढ़ घंटा होगा। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने फरमाया मैं यहाँ नहीं रह सकता, मैं तो जो अजमेर आया अपनी मर्जी से थोड़ी आया, मैं तो नैसापुर का रहने वाला, मावराउन नहर का रहने वाला, मैं अजमेर अपनी मर्जी से थोड़ी आया। मेरे नबी ने तीन मर्तबा ख्वाब में हुक्म दिया तो मैं अजमेर आया हूँ, मैं यहाँ कैसे रहूँगा। तो सबने कहा हजरत आप नहीं रहते हो कोई बात नहीं, इसलिए कि आपको तो अल्लाह के रसूल का हुक्म है, लेकिन जो जूता पहन के आए ना वो हमको देके जाना। तो हजरत ने कहा मेरे जूते का क्या करोगे। कहा वापस आग लगी तो उड़ाएंगे भाई, वापस आग लगी जूता उड़ाएंगे, इसलिए कि ये तो आग को ऐसा खत्म कर देता कि जंगल की आग भी खत्म हो जाती। बस मेरे दोस्तों उस वक्त हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रोते रोते कहा जिसके दिल में कलमा मजबूत होता है ना, सुनो सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह, कहा जिसके दिल में कलमा और यकीन मजबूत होता है ना, उसका जूता, उसका फटा हुआ जूता दुनिया की आग को बुझा देता है। सोचो जिसका कलमा मजबूत होता है उसका जूता दुनिया की आग को बुझा देता है, अल्लाह की कसम उसका दिल कल जहन्नम की आग को भी बुझा देगा, उसका दिल कल जहन्नम की आग को भी बुझा देगा। लेकिन कलमा मजबूत होवे तो ना मेरे दोस्तों, हमको कहां अल्लाह पे भरोसा। भरोसा आपको भैया, हाँ बोलो या ना बोलो, ऐसा मेरा मुंह काय को देखते हो, कभी देखा नहीं ये मुफ्ती फलाई हर साल यहां आ जाता। आज अक्सर लोगों को एक प्रॉब्लम होगा, देखना प्रॉब्लम क्या होता है मालूम है, वो शिकायत करेगा मौलाना मेरा काम माशाल्लाह बहुत अच्छा स्टार्ट, इतना अच्छा, बस अभी काम पूरा होने वाला, 99% मेरा काम हो गया, और अब वो काम मेरा होता। कितने लोग यही प्रॉब्लम होगा कि मेरा सब काम हो गया, 99% काम हो गया, लेकिन अब इतना हो गया, 4 महीने हो गए, 8 महीने हो गए, 10 महीने हो गए, मेरा काम नहीं होता। मेरे दोस्तों ये कुरान पाक ने इसकी तरफ इशारा किया है कि हाँ तेरा काम नहीं होगा, इसने कि शुरू किया था अपने भरोसे पर, अल्लाह ने रोक दिया कि अपने भरोसे पर शुरू किया, मुझ पर भरोसा किया होता तेरे काम को किनारे तक पहुंचा दिया होता। ये कुरान में लिखा है, कुरान में 28वां पारा। लोग किसमें, अब फिर क्या करता आदमी, परेशान होकर मौलाना के पास जाता, कोई मौलाना को कहता आओ मेरी जरा फैक्ट्री पे दुआ कर लो, तू कहता मेरे शॉप पे दुआ कर लो, कोई कहता मौलाना कोई तावीज दे दो बराबर बड़ी तावीज मैं उसको अंदर डाल, बड़े अजब अजब सब हमारे मामले होते। लेकिन सही बात मेरे दोस्तों, किस पर भरोसा करना है, पारा नंबर 28, बोलो ना पारा नंबर 28। अल्लाह जल्ल जलालुहु ने फरमाया वमै यतवक्कल अल्लाह फहुवा हसबुहु, पढ़ोगे आप मेरे साथ में पढ़ोगे इंशाल्लाह, पढ़ो ना जिनको याद हो 28वां पारा। अल्लाह ने क्या फरमाया वमै यतवक्कल अल्लाह फहुवा हसबुहु इन्नल्लाह बालिगु अमरी कद जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन कदरा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मुझ पर भरोसा कर ले तेरा सारा काम मुकम्मल हो जाएगा, इसलिए कि काम कराने वाला कौन, साथ में बोलो ना काम कराने वाला कौन। भाई भरोसा करोगे ना अल्लाह पर, नहीं नहीं पहले अपना यकीन बनाओ, करेंगे इंशाल्लाह। एक बात बताओ, हमको अल्लाह से डर कहाँ लगता, लगता डर लगता अल्लाह से, भरोसा तो बात की बात है, अल्लाह से डरते हो हम लोग, हाँ या नहीं डरते। तो फजर की नमाज रमजान में अल्हम्दुलिल्लाह, ईद की नमाज होगी ओ हो शैतान भी बाहर निकलेगा जहन्नम के, कहेगा वेर आर माई ब्रदर्स, मेरे भाई कहा, कहेगा आजा आजा, वो शैतान कहेगा तूने अभी तक दाढ़ी नहीं काटा, कहा बस अभी जा ही रहा हूं। ए अल्लाह हिफाजत फरमाए मेरे प्यारो, अल्लाह हिफाजत फरमाए, भरोसा कर लो अल्लाह पर, भरोसा करो, करोगे इंशाल्लाह, बोलो करोगे इंशाल्लाह। ये रमजान के मुबारक महीने में मेरे प्यारो भरोसा कर लो ना, देने वाला कौन है बोलो, अल्लाह ही, लेने वाला भी कौन है अल्लाह, जो होता है जो हुआ जो होने वाला सब कुछ करने वाला कौन है बोलो ना। इसलिए मैं तो कभी कभी कहता हूँ कुरान पाक की एक सूरत को यकीन के साथ
پڑھ لے یقین کے ساتھ, بولو پڑھو گے انشاءاللہ, اور رمضان میں اس کی عادت ڈالو کہ یہ سورت کو میں بار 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 پڑھوں. پڑھو نا میرے ساتھ میں, اللہ نے فرمایا قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا میرا نبی اعلان کر دے ہم سب کا اللہ, بولو ایک, ہم سب کا اللہ ایک, اللہ الصمد وہ کسی کا محتاج نہیں, اللہ کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا اللہ ایک ہے, اس کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں, نہ جنا نہ جنا گیا. اللہ کی قسم اللہ کی طرح کوئی معبود ہے. ایک عمل کرو گے انشاءاللہ, نہیں آپ کرنے والے ہو تو میں بتاؤں, عمل کرو گے انشاءاللہ یقین بن جائے گا, بنے گا یقین انشاءاللہ. رات کو سونے جاؤ نا, when you go to sleep before sleep سونے جاؤ نا, 100 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھنے کا, پڑھیں گے پڑھیں گے. موبائل ہوگا ہاتھ میں تو کیسا پڑھو گے. میں تو دیکھتا ہوں جتنے جوان جوان تو کیا بڈھے بھی مولانا, اور میں نے انڈیا میں بھی دیکھا بڈھا بڈھا آئے موبائل میں, اور میں کیا کرتا میرے کو سمجھ میں نہیں آتا. تو صحیح میں میرے پاس طاقت نہیں, وہ ناک نکال کے فٹ کر دو, جا لے کر چلا جا. رات کو موبائل ہم سے الگ نہیں ہوتا, جس کو دیکھو جو گھر میں اندر ہوتا ہے کہاں پلگ کہاں ہے, پلگ پلگ اس کو فٹ کرے گا, موبائل چارج کرے گا. کیا ہے میرے پیارو کہ موبائل میں زینا ہو رہا ہے, موبائل میں زینا ہو رہا ہے, موبائل میں جوا گیملنگ, موبائل کے اندر میرے دوستوں غیبت, موبائل کے اندر چگلی, موبائل کے اندر ہر قسم کا گناہ ہوتا ہے میرے پیارو. یہ موبائل موبائل نہیں رہا, یہ تو جہنم کا ٹکڑا بن چکا ہے. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. ہاں اس دن مانا یہ 26 تاریخ کو معلوم نہیں کوئی بہت بڑا فٹ بال کا میچ تھا, ایک طرف بیان ایک طرف موبائل. چلو کوئی ہارا, میں یہ نہیں کہتا کہ بھائی فٹ بال کا شوق ختم کر دو. ہاں بھائی ٹھیک ہے دنیا ہے, ہو گیا 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ آدھا گھنٹہ ہو گیا ختم ہو گیا, اب اس کو لے کے چلنے کا, وہ کیوں ہار گیا وہ کیوں جیت گیا, کیوں تیرا باپ گیا تھا کھیلنے. یہ جو لوگ اس طرح کرتے ہیں ٹھیک ہے میں منع نہیں کرتا, 15 منٹ 20 منٹ ٹھیک ہے ہو گیا کام ہو گیا. بھائی آپ کو ایک شوق تھا, آپ کو ایک محبت تھی, آپ کو ایک لگاؤ تھا فٹ بال کے ساتھ, ہو گیا معاملہ ہو گیا. یہاں سوال یہ ہے کہ اب اس کے پیچھے لگے رہنا, وہ اس کو میسج بھیج رہا وہ ادھر سے میسج آ رہا. میں نے تو کتنوں کو کہا جو لوگ یہ کام کرتے تھے کہ تم نے اپنی عصر کی نماز کو برباد کیا, مغرب کی نماز کو برباد کیا, عشاء کی نماز کو برباد کیا, تراویح کو برباد کیا. بتاؤ کون سا پلیئر فٹ بال کا آئے گا اور قیامت میں تم کو چھٹکارا دلائے گا. اور جو لوگ یہ کرتے ہیں سب مینٹلی ڈسٹرب ہے. میں بہت اچھا جملہ بولا, باقی میرے کو بولنے کا تھا پاؤلی ہے پاؤلی. صحیح میں کیا کیا ملا ہم کو, ایک پینی ملا تو میرے کو بتاؤ, یا گیا نہ ملا نہ گیا. ہاں یہ سب مینٹلی پرابلم ہے. ہاں میرا تو بس چلے نا تو سب کو مینٹل ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرواؤ بھائی. ہاں یہ مینٹلی ڈسٹرب. اچھا میں ایک بات بتاؤں, میں نے آپ کو مینٹلی ڈسٹرب کا, آپ کو خراب لگا کہ اچھا لگا؟ خراب ہی لگا ہوگا نا, کائے کو اکیلے بولتے آپ لوگ, کیا کوئی جنازے کی نماز توڑے کہ ایک پڑھے تو سب کی طرف سے ہو جاوے. سب بولو نا ساتھ میں بولو نا. میں نے ایک جگہ پہ بولا نا کہ سب مینٹلی ڈسٹرب ہے جو فٹ بال کے پیچھے اپنے آپ کو برباد کرتے ہیں. تو ایک آدمی کا چہرہ اتنا بگڑ گیا, میرے کو ایسا کر کے دیکھتا, میں نے کہا کائے کو آنکھ نکال کر دیکھتا بھائی. ہاں میں نے بولا تو تیرے کو میرے اوپر آبجیکشن کرنے کا جی چاہتا, اللہ بھی بول رہا ہے کرو آبجیکشن اللہ پر, اٹھاؤ قرآن پارہ نمبر 17 اٹھاؤ, قرآن پارہ نمبر 17 اللہ نے فرمایا خسر الدنیا والآخرہ ذلک هو الخسران المبین. اللہ فرماتا میرا بندہ کوئی ایسا کام کرے گا نہ دنیا ملی, بولو نا ایک پینی ملا, نہ آخرت ملی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا الخسران المبین, موصوف صفت. یعنی اللہ نے یہ نہیں کہا چلو نقصان اٹھایا, اللہ نے کہا نہیں یہ اوپن پاگل ہے, کھلم کھلا پاگل ہے. اب اللہ جب کہتا ہے ایسا تو اللہ پہ کون آبجیکشن اٹھائے گا؟
क्यों है वो मालूम है आपको? हारून रशीद बादशाह गुजरा मालूम है? अरे बोलो ना। हाँ यार बहुत मुश्किल भाई ये जामिया मस्जिद में बयान करना, मेरे को तो ऐसा लगता है मैं अकेला ही रोज़ा रख के बैठा भाई। हाँ बोलो ना, हारून रशीद का नाम सुना? हाँ बोलो, सुना कि नहीं सुना? वो पूरा दरबार, वो बादशाह बादशाह होते थे, वो तख्त पे बैठते थे, पूरा दरबार भरा होता था। एक शख्स आया दौड़ता दौड़ता है, कहा बादशाह मेरे को एक कला आती है। कला समझते हो आप लोग? कला एक्ट, एक तरीका मेरे को आता जो कोई नहीं कर सकता। तो बादशाह हारून रशीद को, उनको तो बादशाह लोगों को दरबार में बड़ा मजा आता था, कहा कि क्या क्या तुम कर सकते हो? तो उसने क्या क्या मालूम, अपने जेब से नीडल निकाला, नीडल यानी सुई, वो बड़ी सुई थी, उसको जाके जैसा देखो यहाँ वो दीवार पे जाके रखा, नीडल को रखा, उसके अंदर छोटा सा होल था। फिर बादशाह के पास आ गया, कहा तो बादशाह ने कहा ये क्या तुमने सुई को वहां पे रखा? कहा नहीं, अभी मैं थ्रेड निकालूंगा धागा और यहां से फेंकूंगा, वो सीधे होल में चला जाएगा। ये काम तो वाकई बहुत मुश्किल है, हम में से कोई नहीं कर सकता ये काम, लेकिन उसने किया। उसने धागा निकाला और इतना डायरेक्ट दिया कि सीधे वो सुई के होल में चला। और सारे लोग माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सब जगह से आवाजें आ रही है। बादशाह ने क्या कहा मालूम? हजरत हारून रशीद ने क्या कहा, इसको 10 दीनार इनाम में दो। दीनार यानी सोने का सिक्का, 10 दीनार इसको दो। तो बड़ा खुश हो गए सबने, वाह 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 वाह, बादशाह ने 10 दीनार इनाम में दिए। अब किसी ने 2 दिया, किसी ने 4 दिया, किसी ने 5 दिया। फिर बादशाह ने कहा जल्लाद को बुलाओ और उसको 10 कोड़े मारो। जल्लाद समझते हो ना, वो जो सजा देने वाला होता ना, उसके पास वो कोड़ा होता था चमड़े का कोड़ा, और उसको 10 मारो। तो सब कहने लगे ये क्या हो गया, अरे इसने इतना बड़ा काम किया। और कहते हारून रशीद ने कहा इसने जो धागे को सुई के सुराख में इतने दूर से डाला, काम तो बहुत अजब किया, इसलिए 10 दीनार मैंने दिए, लेकिन ये सीखने में इसको 2 साल लगे होंगे। 2 ईयर्स उसने इसके पीछे प्रैक्टिस किया होगा तब जाके ये काम आया। अगर 2 साल अल्लाह अल्लाह किया होता तो आज अल्लाह का वली बन गया होता। और फिर हारून रशीद ने कहा इसमें क्या फ़ायदा क्या है, भाई थ्रेड को लेके ने डाला सुई के सुराख में, क्या क्या फ़ायदा, मैंने फ़ायदा क्या है, और अगर नहीं जाता तो नुकसान क्या है? कहा ऐसी ऐसी ऐसे में इसने मेहनत किया, 2 साल 2.5 साल इसने मेहनत किया, जिसमें न दुनिया का फायदा न कोई फायदा है। इतने दिन अल्लाह अल्लाह किया होता, कसम अल्लाह की आज ही अल्लाह का वली बन गया होता। तो हम तो उससे भी गए गुजरे, हमको तो 20 कोड़े मारने चाहिए। वो तो कम से कम सुई तो थी ना, धागा तो था ना, यहां तो खेलता कौन है, तेरे पास तो फुटबॉल भी पड़ा हुआ नहीं है भाई, खेलता कोई है, कमाता कोई है, खाता कोई है, गाता कोई है, तेरे पास तो फुटबॉल भी नहीं है, तेरे फुट को कोई देखने को तैयार नहीं है और तू उसके पीछे गाना गाता है। तो उसको तो 10 कोड़े मारे, हारून रशीद होता तो हमको 20 कोड़े मारा होता। क्या जिंदगी बनाई है मेरे दोस्तों, वो भी रमजान में। जब रमजान में आपका यह हाल है तो सही में मैं तो मुफ्ती साहब बिल्कुल शौक हो गया। मैं सोचा जब रमजान में इनका हाल है तो आउट ऑफ रमजान क्या करते होंगे। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए मेरे प्यारो। इसलिए मैं कह रहा हूँ पहला काम तैयारी कर लो भाई, वक्त ख़त्म होने वाला, उससे पहले बोलो कि यकीन कर लो करने धरने वाला कौन, अल्लाह। और डरेंगे, बोलो डरेंगे, किससे डरेंगे, अल्लाह ही से डरेंगे। और दूसरी बात पर आ जाओ कि हमारे नबी के तरीके पर ज़िंदगी गुजारेंगे। पूरा मजमा कह दे भाई हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी, अब तो बोल भाई हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी, साथ में कह दो ना हमारे आका से बढ़कर कोई आका, सब बोल देंगे बहुत अच्छा होगा, बोलो ना हमारे आका से बढ़कर कोई आका नहीं, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं, हमारे पैगंबर से बढ़कर कोई पैगंबर है। और मैं तो कहता हूँ फुटबॉल प्लेयर के फैन बन जाते, कहा आई एम फैन, हाँ मैंने कहा वो फैन की तरह ही घूमेगा, फैन अच्छा फैन होगा ना तो टी शर्ट बनाता है, टी शर्ट उसके ऊपर उसका नाम होता है। मैं एक बात आपसे पूछता हूँ, ठीक है आप उसके फैन है, इसलिए उसने वो कमाल बताया जो आपको नहीं आता भाई, वो जिस तरह गोल करता है वो गोल करना आपको नहीं आता, ठीक है आप उसके फैन हुए, आपने उसका टी शर्ट बनाया, आपने उसका नाम रखा, लेकिन वो जो कमाल करता है ना, वो जमीन पे रह के जमीन में कमाल करता है, जमीन पे रहता है, जमीन पे कमाल बताता है। अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी थे जो जमीन पे थे और आसमानों पर कमाल बताया करते थे, उनके फैन क्यों नहीं हुए, उनके फैन क्यों नहीं हुए, हमारे नबी जमीन पे थे। सुनते जाना, बोलो हमारा नबी वो नबी, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह, हमारा नबी वो नबी, वो नबी वो नबी वो नबी वो नबी, अल्लाह की कसम हमारा नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे
चांद के दो टुकड़े हो जाए। जमीन पर हुकूमत कहां पर हो रही है? आसमान पर। हमारा नबी वो नबी, अल्लाह की कसम बोले ना, हमारा नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे, फिर इशारा करे, फिर इशारा करे, तीन मर्तबा हमारे नबी इशारा करे, 1400 सहाबा बोले मेरे नबी इशारा करते गए करते गए, डूबा हुआ सूरज भी मोहम्मद के इशारे पर वापस आ जाए। तो ये अब फैन बनो तो इनके बनो ना, जो जिनके अंदर रियलिटी है, हकीकत है, बाकी सब धोखा ही धोखा है। अरे बोलो बाकी सब। अच्छा और एक बात बताऊं, हमारे नबी का मकाम इतना ऊंचा था, उंगली मुबारक से इशारा करते तो चांद के टुकड़े हो जाते, उंगली मुबारक से इशारा करते तो डूबा हुआ सूरज वापस आता। बल्कि आपको मालूम होगा जब बारिश नहीं होती, बोलो जब बारिश नहीं होती तो हमारे नबी यूं चेहरा, देखो यो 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 चेहरा आसमान की तरह उठाते, बस वो रहमत वाला चेहरा उठता था, रहमत वाली बारिश आती थी और अल्लाह की तरफ से आवाज आती थी, मेरे महबूब तकलीफ क्यों उठाई, चेहरा क्यों उठाया, उंगली भी बता देता मैं पानी बरसा देता। कह दो ना, साथ में कह दो ना, ये हमारे नबी की शान थी जिसको कहा खसफल कमरो भी जमाली नतकल हजरो भी जलाली अब यद युस्तस्कल गमामो भी वजही सल्लो अलैहि व आलिहि बलगल औला भी कमाली कशफत दुजा भी जमाली हसुनत जमीओ खिसाली सल्लो अलैहि सैयदना मौलाना मोहम्मद वाला सैयदना मौलाना मोहम्मद वबारिक वसल्लम। अब जो मैं आपको एक वाकया बताऊंगा, इस पे बात हम खत्म करेंगे। तीन बातें करनी थी ना, पहली बात बोल दो ला इलाहा, दूसरी बात बोल दो मुस्तफा का दामन, बोल ना भाई और प्यार से बोलो ना मुस्तफा का दामन, हमारे नबी बहुत बहुत प्यारे अल्लाह की कसम, बोलो ना बहुत। जो नबी जानवरों पर रहम करते होंगे, जो नबी गैरों पर रहम करते होंगे, वो कयामत में अपनों पर कितना रहम करेंगे, बोलो ना कितना रहम करेंगे। और वो नबी पर हमने उनके साथ क्या मामला किया, क्या मामला किया मेरे दोस्तों, कहाँ है ये देखो चेहरे पे दाढ़ी, शर्म भी नहीं आती मेरे दोस्तों आपको, ये दाढ़ी काटते हुए शर्म नहीं आती? कभी आपने ये नहीं सोचा कि मैं दाढ़ी नहीं काटता हूँ, मैं मेरे नबी के चेहरे का मजाक उड़ाता हूँ? हमारे नबी ने कब हमारा मजाक उड़ाया? हमारे नबी ने कब हमको अकेला छोड़ा? हमारे नबी ने कब ऐसा हुआ कि कहा मैं मेरी उम्मत का साथ नहीं दूंगा? अरे मेरे दोस्तों वो घड़ी जब आई जब हजरत अबू हुरैरा आ गए और हजरत अबू हुरैरा ने कहा अल्लाह के रसूल कयामत में आप कहां होंगे, तो हमारे नबी ने फरमाया था हजरत आदम कहीं होंगे उनकी उम्मत कहीं होगी, हजरत इब्राहिम कहीं होंगे उनकी कौम कहीं होगी, हजरत मूसा कहीं होंगे उनकी उम्मत कहीं होगी। अबू हुरैरा ने कहा अल्लाह के रसूल आप कहां होंगे, हमारे नबी ने फरमाया जहां मेरी उम्मत होगी उन्हीं के बीच में खड़ा रहूंगा और अल्लाह को कहता रहूंगा मेरे उम्मती को जहन्नम से बचा लेना। उनका चेहरा देखो कैसे तोड़ के बैठे हो, लुकिंग हैंडसम, लुकिंग स्मार्ट, किसी को बोलने की हिम्मत भी नहीं आपको। हाँ मेरे प्यारों में हदीस सुनाओ, वाक्या सुनाओ, आप नाराज तो नहीं ना होंगे, तो भी क्या कर लोगे आप लोग, जो है वो है, हकीकत है। नहीं रखा दाढ़ी गुनहगार है, और 24 आवर्स का गुनहगार है। एक आदमी गुनाह करता है 1 घंटे में खत्म, एक आदमी गुनाह किया 10 मिनट्स में खत्म, जो दाढ़ी नहीं रखता 24 घंटे अल्लाह की लानत, अल्लाह की लानत, अल्लाह की लानत। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। आज वाकया सुनो जो मैं सुना रहा हूं, मैंने एक जगह सुना है, आज सुना रहा हूं मैं आपको वाकया। मक्के में बेवा औरत है, बेवा तो समझो ना विडो, मक्के में एक बेवा औरत है, ईमान नहीं लाई, बोलो ईमान नहीं, ईमान नहीं लाई। उसका 8 साल का बेटा, कितने साल का बेटा, हाँ वो बेटा, अबे बेटा बड़ा हो गया, 6 साल का, 7 साल का, 8 साल का हो गया। अब जब बेटा बड़ा हो गया तो एक दिन अपनी माँ को क्या कहता है मालूम, माँ एक सवाल पूछो माँ। तो माँ ने कहा पूछ बेटा, कहा माँ तू ये पुराने कपड़े क्यों पहनती है,
ये फटा हुआ कपड़ा क्यों पहनती है? वो बेटा कहता है मैं मक्के में सब औरतों को देखता हूँ कितना अच्छा अच्छा कपड़ा पहनती है, अलग अलग कलर के कपड़े पहनती है, और माँ तू ये फटा हुआ हमेशा ये फटा हुआ कपड़ा क्यों पहनती है? वो माँ माँ थी, अपने बेटे को गले लगाया, कहा बेटा अपने पास पैसे नहीं बेटा, मैं तो दूसरों के घर में काम करती, मैं बेवा हूँ, तेरे अब्बा खत्म हो गए, तेरे अब्बा चले गए, तू यतीम बच्चा है, मैं बेवा औरत हूँ, हजारों का काम करके मैं तेरा पेट भरती अपना पेट भरती, मैं कहाँ से अच्छे कपड़े लाऊंगी? तो बेटा क्या कहता है मालूम मार्था का बेटा, माँ फिक्र नहीं करना माँ, अपना चाचा जो है ना, मेरा चाचा यानी मेरे अब्बा का भाई, मेरा अब्बा तो मर गए लेकिन मेरा अब्बा का भाई, उसके पास हमारी बहुत जमीन है, हमारा बहुत प्रॉपर्टी उसके पास है, मैं जाऊंगा मेरे चाचा के पास जाऊंगा और जाकर कहूंगा कि मेरे को मेरा हिस्सा दे दे। माँ ने कहा नहीं मत जाना बेटा, वो चाचा बहुत मारेगा, चाचा बहुत जालिम है, बहुत मारेगा। तो बेटा कहता है चाचा काय को मारेगा, मैं जमीन नहीं मांगूंगा, पैसा नहीं मांगूंगा, मैं जाकर इतना कहूंगा मेरी माँ बेवा है, उनके लिए चादर तो दे दे, एक कपड़ा तो दे दे। माँ ने बहुत समझा लेकिन बेटा माना नहीं। कितने साल का था बेटा? गया चाचा के पास, चाचा ने भी कलमा नहीं पढ़ा, कोई भी कलमा पढ़ा हुआ? चाचा के पास गया, चाचा सब दोस्तों के साथ बैठा, उसमें इसलिए जाकर ये कहा ए मेरे प्यारो, चाचा ने इतना मारा, इतना मारा, कहा तेरी माँ मर जाए तो वही कपड़े में दफना देना, मगर मेरे पास कपड़ा मांगने मत आना, तेरी माँ का कफन मांगने मत आना, कपड़ा तो बहुत दूर की बात है, इतना मारा। अब 8 साल के बेटे को और यतीम बच्चे को कोई मारे, ओ यतीम बच्चे का पूरा सर फटा हुआ, खून बहता, ओ बेचारा बच्चा कितने साल का, आ रहा है वापस, आ रहा है आ रहा है। तो रास्ते में कोई मिला, अच्छा जो मिला वो भी कलमा पढ़ने वाला नहीं था, कोई मिला ऐसे चलता फिरता आदमी मिला, कहा क्या हो गया, कौन सा एक्सीडेंट, किसने मारा, ये तुम्हारा क्या हाल है? तो बच्चे ने तो साफ साफ कह दिया कि मेरे चाचा ने मेरे को बहुत मारा और ये मैं पूरा खून से भर गया। तो कहा चाचा के पास गए क्यों था? कहा मेरी माँ के लिए कपड़ा मांगने गया था। वो जो रास्ते में मिलने वाला ना, वो कहता ना चाचा वाचा के पास मत जा, यहाँ मक्के में कोई कपड़ा नहीं देगा, काबे के पास जहाँ मोहम्मद बैठे होंगे उनसे कह दे, वो तुझे कपड़ा दे देंगे, तेरी माँ के लिए कपड़ा दे। तो वो बच्चा 8 साल का कितना फरमा बरदार, नहीं मैं मेरी माँ के पास जाऊंगा। वो बच्चा बेचारा माँ के पास गया ना, तो माँ तो माँ, अरे माँ से बढ़कर तो कोई नेमत ही नहीं, वो माँ तो बेचारी दरवाजे पर खड़ी है कि मेरा, और जैसे बेटे को देखी कि पूरा कपड़ा फटा हुआ और बेटे को खून, वो माँ दौड़ती दौड़ती आई, बेटे को गले लग गई, कहा बेटा मना किया था ना चाचा के पास मत जाना, वो माँ 8 साल के अपने बेटे को लेकर घर में गई, कितना रोई, नहलाया धुलाया। वो बेटा क्या कहता है, माँ चाचा ने नहीं दिया नहीं दिया, मगर एक एड्रेस मिल गया है। तो माँ ने कहा कहाँ? तो कहा कोई मोहम्मद है, बोलो सल्लल्लाह। ओ माँ ने गुस्से में बेटे को धक्का मारा, कहा नाम मत लेना वो तो जादूगर है, नाम मत लेना वो तो जादूगर है, शायर है, मजनून है ना, बोलो मक्के वाले बोलते थे कि नहीं बोलते थे? कुरान करीम ने फरमाया फज़क्किर फमा अंत बिनिअमत रब्बिक बिकाहिन वला मजनून अम यकूलून शायर नतरबस बिही रैबल मनून कुल तरबसु फइन्नी माकुम मिनल मुतरबिसीन। ओ माँ ने कहा मोहम्मद का नाम मत लेना वो शायर है वो जादूगर है। माँ ने कहा बेटा सब जगह जाना कभी मोहम्मद के पास मत जाना, वो तो पूरा धर्म ही बदल देते हैं, हमारा जो बाप दादा का जो है मजहब बदल। वो बेटा कितने साल का बोलो? माँ को कहता है माँ मैं होशियार हूँ, जाऊँगा चादर मिली तो लेकर आऊँगा, बाकी ये तो सोचना ही मत कि मैं धर्म बदलूँगा, मैं मजहब बदलने वाला। माँ ने बहुत समझाया लेकिन बेटा गया, बोलो बेटा गया। अब जाहिर बात है बेटा भी सोच रहा था, वो 8 साल का लड़का भी सोच रहा था कि पूछना पड़ेगा मोहम्मद कौन है, क्योंकि काबे के पास भाई जैसे हमारी मस्जिद में एक आदमी तो होता नहीं है, काबे के पास बहुत से होंगे, पूछना पड़ेगा मोहम्मद कौन है। लेकिन वो 8 साल का बेटा कहता कि जब मैं काबे के पास गया, 8 साल का लड़का कहता मैं काबे के पास गया, मुझे पूछना नहीं पड़ा कि मोहम्मद कौन है, मैंने नजर घुमाई, मेरे दिल ने कहा जो सबसे खूबसूरत नजर आते वही मोहम्मद होंगे। कहते मैं गया, सुनो मैं गया, और मैंने जाके उनके कंधे पे हाथ रखा तो मेरे नबी ने यूं देखा, वो 8 साल का लड़का कहता मेरे नबी ने देखा, कहा क्या हुआ? तो कहते मैंने कहा पहले मैं आपको मेरी पूरी दास्तान सुनाऊंगा लेकिन मेरे को कलमा नहीं पढ़ाएंगे आप, मेरे को ईमान नहीं बदलवा।
तो हमारे नबी ने कहा नहीं बेटा, मैंने ईमान की कोई बात ही नहीं किया, तू बता क्या हो। वो बेटे ने जब अपनी दास्तान सुनाई, कुर्बान जाओ हमारे नबी पर बैठे थे, खड़े हो गए हमारे नबी और खड़े होकर बेटे को गले लगाकर, 8 साल के लड़के को गले लगाकर कहा, बेटा तेरा गम मैं जानता हूं, तू यतीम है, अल्लाह ने मुझे भी यतीम ही बनाया था, तेरी माँ बेवा है, अल्लाह ने मेरी माँ अमीना को भी बेवा बनाया था, मैं तेरी माँ का गम भी जानता हूँ, तेरा गम भी जानता हूँ, क्योंकि हमारे नबी ने गले से लगाया। तो बेटे ने, वो 8 साल के लड़के ने कहा, वो चादर का क्या होगा, हमारे नबी ने कहा मैं किसी से मांगूंगा नहीं, अपने बदन मुबारक पर जो चादर थी कहा ले ले, जा अपनी माँ को ये दे देना, जा अपनी माँ को ये। ए सच बता, वो चादर कैसी चादर होगी, अल्लाह की कसम हमारा कोई ब्रांडेड कपड़ा उसके सामने बेकार है, इसलिए कि वो चादर, इसलिए कि हमारे नबी की चादर के बारे में हजरत अली कहते, मेरे नबी कंधे पे रखते थे, हम आसमान पर देखते थे, चादर मेरे नबी के शोल्डर मुबारक पर होती, उसकी चमक आसमानों पे नजर आया करती थी। भाई चादर जिसका जिक्र कुरान ने किया, खल्ला ने फरमाया या अय्युहल मुज़म्मिल या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअनदिर वरब्बक फकब्बिर वसियाबक। हमारे नबी के कपड़े और चादर मुबारक का जिक्र किया। अब वो बेटा लेके चादर लेके दौड़ा, किसके पास जा रहा है, माँ तो दरवाजे पर खड़ी और भी टेंशन में खड़ी कि चचा ने तो मारा था, मालूम नहीं वहां सब मिलकर मारेंगे क्या करेंगे, लेकिन माँ ने देखा कि मेरा बेटा चादर लेकर आया। जैसे आया ना, कहा बेटा मोहम्मद से मिलकर आए, कहा माँ मैं मिलकर आया, कहा तुम्हारे को कुछ बताया तो नहीं, तुम्हारा मजहब तो नहीं बदला, कहा ना, किसी ने आज तक मुझे वो प्यार नहीं किया जो मोहम्मद ने मुझसे किया, मैं यतीम हूं, कभी किसी ने मेरे सर पे हाथ नहीं फेरा, तो मोहम्मद ने मेरे सर पर हाथ फेरा और मुझे गले लगाए और मुझे कहा तू यतीम है, तेरी यतीमी का गम मैं समझता हूं, तेरी माँ बेवा है, मेरी माँ भी बेवा थी, मैं बेवा का गम भी समझता। ये कहकर वो बच्चे ने चादर ली और अपने माँ को उड़ाई। जैसे उड़ाना था, किताबों में लिखा, माँ ने जोर से चीख मारी, कहा जा बेटा जा मोहम्मद के पास जा, जाकर कह दे तूने भी ईमान कबूल कर लिया, तेरी माँ ने भी ईमान कबूल कर लिया। ये वो मेरे दोस्तों हमारे नबी गैरों पर रहम करते थे। हम लड़ते सबके साथ, हम गीबत करते, गीबत चुगली सबसे खराब आदत जो हमारे अंदर है ना, पीठ पीछे लोगों की बुराई करना। हाँ फोन पे बात चलेगी, बीजी कोई खबर, क्यों तेरे को क्या करना है, अच्छा खासा सामने वाला बोलेगा मेरी तबीयत ठीक है, पहला अब्दुल्ला भाई केम छे, तो कहे भी बराबर छे, बीजी कोई हमना बारा में कोई खबर मिली तने, क्यों तू क्या कर लेने वाला, क्या उखाड़ लेने वाला तू, क्या तू सबके प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। आज मेरे दोस्तों हम पीठ पीछे बुराई करके हमारा खुद का बिगाड़ते हैं। इसलिए मैंने कहा ना कि हमारे नबी तो गैरों पर रहम करते थे। मैं तुमको ये नहीं कहता कि जा गैरों पर रहम कर, करेगा तो बहुत बड़ा काम है, कम से कम अपने ऊपर तो रहम कर ले, अपने आप को तो जहन्नम से बचा ले। तो दो काम करेंगे, देखो वक्त खत्म हो रहा, बोलो करेंगे इंशाल्लाह, नहीं बोलो करेंगे, पहला काम बोलो ला इलाहा, नंबर दो मुस्तफ़ा का दामन, दाढ़ी रखेंगे कैसी, ये जो आपने जो कटिंग मारी है मोहाना मुफ्ती साहब, मेरे को मैनचेस्टर में एक मिला था आज से 10 साल पहले, मुझे देखा तो मुझे कहता ओ मुफ्ती फलाई ओ करिए मजली, वो उस जमाने में कैसेटें बहुत चलती थी, कहा मेरी गाड़ी में देखो आपकी सारी कैसेटें, तो मैंने कहा तू कब से मेरे से मोहब्बत करता, कहा फ्रॉम 4 ईयर्स आई माई वाइफ माई किड्स ऑल आर हियरिंग यू, कितना अच्छा बयान। तो मैंने कहा झूठ बोलता भाई तू, मैंने कहा मेरे हर बयान में दाढ़ी, तेरे तो चेहरे पर दाढ़ी नहीं है, तो वो सी पट्टी बनाया था छोटी सी, मैं कहता है ना मौलाना ये बीएड तो है, तो मैंने कहा ये नहीं चले, बोलो ये, तो गुस्से में मेरे को क्या कहता मालूम है, मुफ्ती साहब यू डोंट नो दिस इज ओके, मैंने कहा दिस इज धोखे, अल्लाह रसूल के साथ मजाक चल जाएगा, अपने बाप का सबे चल जाएगा, शर्म करो मेरे दोस्तों, अब तो शर्म करो। ये हमारे ब्लैकबन में मैंने बहुत जगह बोलता हूँ, कुत्ते देखे, कुत्ते ब्लैकबन में, ये भी मैंने बहुत मुश्किल सवाल पूछा ना, ये जिसका जवाब आपके पास नहीं है, कुत्ता जो है ना अल्लामा शादबी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं शादबिया में कि कुत्ते को कुछ खिला दो ना तो आपका दरवाजा नहीं छोड़ता है, बोला आपका दरवाजा। हमारे नबी ने हजारों करोड़ों एहसान हम पर किए, हमने उनका चेहरा तोड़कर किसी और का बनाया, कुत्ते से तो सबक सीखा होता कम से कम,
इसलिए मैं आखिरी बात बता रहा हूँ, लेकिन बहुत अजब बात है, सुनेंगे आप लोग, हिम्मत है। अल्लाह ने जहन्नम बनाई, बनाई कि नहीं बनाई? नहीं, जल्दी जल्दी बोलो, मैं आखिरी बात पे आ गया। बोलो ना, अल्लाह ने जहन्नम बनाई? 7। कितनी जहन्नम बनाई? आप देखो हदीस में, जहन्नम मिलेगी 7, जन्नत मिलेगी 8। जहन्नम मिलेगी 7, जन्नत मिलेगी 8। क्यों? अल्लाह बताना चाहता है मेरी रहमत आगे आगे है, मेरा गुस्सा पीछे पीछे है। तो बोलो अल्लाह ने कितनी जहन्नम बनाई? जल्दी जल्दी बोलो ना, कितनी जहन्नम बनाई? कुरान करीम में फरमाया, लहा सबातु अबवाब लिकुल्लि बाबिन मिनहुम जुज़ुन मक़सूम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, मैंने जहन्नम बनाई कितनी? मैं आपको सातों सात जहन्नम कुरान से बता रहा हूँ, डायरेक्ट कुरान से। सबसे पहली जा, अच्छा एक बात समझना, पहली उससे डेंजर, दूसरी उससे खतरनाक, उससे ज्यादा खराब, चौथी ऐसे लेवल, हाँ सबसे खतरनाक आखिरी वाली मैं आपको बता रहा हूँ। कितनी देर है मुफ्ती साहब? है बोल दूं मैं? हाँ, 7 जहन्नम। बोलो अल्लाह ने कितनी जहन्नम बनाई? पहली, आप लोग सब बोलोगे, पहली जहन्नम जो अल्लाह ने सबसे ऊपर वाली बनाई, उसका नाम जहीम। बोलो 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 बोलो, जल्दी बोलो, उसका नाम। कुरान में अल्लाह ने फरमाया, इन्ना अरसलनाका बिलहक बशीरन व नज़ीरा व ला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम। एक एक कुरान से देखना, पहली जहन्नम का नाम क्या है? जहीम। दूसरी का नाम है सकर। सब बोलो, क्या नाम है? क्या अल्लाह ने अजीब, वो तो हमको अरबी नहीं आती, वरना बदन के बाल बाल खड़े हो जाए। अल्लाह ने क्या फरमाया? वमा अदवाक मा सकर ला तुबकी वला तदर लवाहतुल बशर अलैहा 19। कितनी जहन्नम हो गई? 2। तीसरी जहन्नम का नाम है लजा। बोलो क्या नाम है? कितनी जहन्नम हो गई? चौथी जहन्नम का नाम होता मा। बोलो, ये तो आपको भी याद होगा, अम्मा पारे में, तीसरे पारे में बोलो ना, कुमा أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة। कितनी हो गई? 5वीं जहन्नम का नाम हाविया, वो भी आपको याद होगा। وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ। कितनी हो गई? 5। छठी जहन्नम का नाम साइर। बोलो क्या नाम? फरीकुन फिल जन्ना व फरीकुन फिस साइर। पूरा मजमा बोलेगा, अब तक मैंने कितनी जहन्नम बताई, कितनी रह गई? हजरत जिब्राइल आए, कहा मेरे नबी आखिरी जहन्नम बहुत खतरनाक है, सुनना। हमारे नबी ने कहा नाम क्या उसका? क्योंकि 6 जहन्नम का तो आ गया ना वो। तो हजरत जिब्राइल ने कहा वैल, क्या नाम? वाओ या लाम, वही लोन। बोलो क्या नाम? वह। तो हमारे नबी ने पूछा ये जहन्नम कैसी है जिब्राइल? हज़रत जिब्राइल ने कहा अल्लाह के रसूल क्या बताऊँ, ये जहन्नम में जो जहन्नमी के बदन पे चितड़ा होगा, जो भी कपड़ा जैसा होगा, उसका एक टुकड़ा दुनिया में लाए तो पूरी दुनिया जल के ख़त्म हो जाए। हमारे नबी को फिर कहा कि वो जहन्नम में जो पानी दिया जाएगा, मालूम नहीं कितना गंदा पानी होगा, कितना खराब पानी होगा। जिब्राइल कहते मेरे अल्लाह की कसम, जो जहन्नमी को पानी दिया जाएगा, वो पानी अगर दुनिया में लाए और दुनिया के समंदर में डाले तो सारे समंदर का पानी कड़वा हो जाए। और तीसरी बात तो बहुत अजब कही जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने, मेरे नबी वो जहन्नम में जो लोहे की जंजीर है जिससे जहन्नमी को पकड़ा जाता है, कहा उसका एक हिस्सा बड़े से बड़े पहाड़ पे डालो तो पहाड़ भी चूरा चूरा और पाउडर पाउडर हो जाए। सुनना, जब ये कहा ना तो हमारे नबी ने यूँ अपना सर पकड़ लिया, कहा जिब्राइल बहुत खतरनाक जहन्नम है, कौन जाएगा इसमें? जिब्राइल ने कहा अबू जहल जाएगा। जिब्राइल ने फरमाया अबू जहल जाएगा, एक कारून जाएगा, हामान जाएगा, फिरौन जाएगा, हर जमाने में जो नबी का दुश्मन है वो जाएगा उसमें। और फिर हज़रत जिब्राइल कुछ कहने गए, बोलो कुछ कहने, और रुक गए। तो हमारे नबी ने फरमाया जिब्राइल तुम कुछ कह रहे थे और रुक गए? जिब्राइल ने कहा नहीं, मैं कहूँगा तो आप बहुत रोएंगे। हमारे नबी ने कहा तो रो तो रहा हूँ, जहन्नम का तस्कीरा सुन के रो रहा हूँ, बताओ ना। तो हज़रत जिब्राइल ने फरमाया ये जो आखिरी जहन्नम है वैल, इसमें अबू जहल, फिरौन, हामान, कारून
اور جبرائیل نے کہا میرے نبی رونا نہیں، آپ کی امت کا بے نمازی بھی اسی میں جانے والا ہے. آپ تو ہمارے نبی تو نبی تھے، امت سے موقع جبرائیل نہیں، میری امت کا بے نمازی اس میں جائے گا. حضرت جبرائیل نے کہا کچھ مت کہو، اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے اور قرآن میں آ گیا ہے، ہے نا قرآن میں، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی ولا یحض علی طعام. پھر کیا ہے، ف ف تو حرف ف، ویل ویل جہنم کا نام، کون جائے گا، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے آخری جہنم جس کا نام ویل ہوگا. اے میرے پیارے نبی، آپ کی امت کا بے نمازی، میری ماں بہنیں بھی سن رہی ہوگی، فیصلہ تو آپ کو ہی کرنا اور میرے کو کرنا ہے. کچھ بیان سننا، کوئی یہ نہیں کہ بھائی آ گیا، آپ کو نہیں معلوم بیان کرنے والا کتنی محنتوں سے آتا ہے. میں آپ کو صحیح بتاؤں، اتنا تھکا تھکایا تھا، آپ لوگ سب قرآن پاک پڑھ رہے تھے، وہاں پیچھے میں بیٹھ گیا اور میں چاہ رہا تھا کہ چلو قرآن پڑھتے رہو پڑھتے رہو، اس لیے کہ ہمت نہیں ہوتی میرے دوستو، ڈائبٹیز والا، پریشر والا. میرے کو تو اوپر سے کال بھی ایک بار تب آ گیا، ایک بار اٹیک بھی آ گیا، پھر بھی میں آیا ہوں بھیکاری کی طرح بھیک مانگتا ہوں، ایک بیگر سمجھو، بھیک مانگنے آیا ہوں آپ سے. تین چیز کی بھیک مانگنے آیا ہوں، پہلے تو کلمہ بولو لا الہ، اور محنت کرو میرے پیارو. اگر ہمارے گھر میں ہمارا بچہ، ہماری بیوی، ہاں محنت کرو اپنے گھر میں، دین کی محنت کرو. نمبر دو بولو مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑے، اور نمبر تین ایک ساتھ میں بولو، کون کون تیار ہے ہاتھ اوپر کرو، بولو انشاءاللہ نماز کی پابندی کریں گے، بولو کریں گے انشاءاللہ، نماز بن گئی تو سب بن جائے گا، بولو انشاءاللہ. میں سب کریں گے نا انشاءاللہ. میرے کو صرف ایک اعلان کرنا ہے، کوئی کلیکشن وغیرہ کا کوئی اعلان نہیں، صرف میرے کو اعلان کرنا کہ بہت ساری ماں بہنیں اور آپ لوگ ہم کو حفظ کا اسپانسر دیتے ہیں. آج تک آپ لوگوں نے جو اسپانسر دیا، ہم نے 300 پاؤنڈ آپ سے لیا، اب قیمت بڑھ گئی ہے 360 پاؤنڈ ہوگا، یعنی ایوری ایئر کا 120 ہوگا. صرف اتنا آپ کو بتانا، باقی اللہ آپ سب کے جان مال میں برکت عطا فرمائے. میں ہمارے امام صاحب دامت برکات و مفتی صاحب کا دل و جان سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اسی طریقے سے ہمارے احمد مولانا احمد سیدات صاحب کا، ہمارے حاجی سلیم اللہ کا، جن کی محنتوں سے اور برکتوں سے یہاں آنا ہوتا ہے. اللہ سب کے جان مال میں برکت عطا فرمائے. مفتی صاحب کتنی دیر باقی ہے ابھی، پانچ منٹ دعا کر لے درود شریف پڑھ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اللہ افطار کا وقت آ چکا ہے، اللہ افطار کا سامان بھی تیار ہو گیا ہے، اللہ قبولیت کی گھڑی ہے، اللہ اس وقت دعا قبول ہوتی ہے. اللہ اس وقت تو یہ نہیں دیکھتا کہ کون مانگتا ہے، تو یہ نہیں دیکھتا کہ کتنا بڑا پاپی ہے، تو یہ نہیں دیکھتا کہ کتنا بڑا مجرم ہے. اللہ تو اپنے وقت کو دیکھتا ہے، قبولیت کی گھڑی کو دیکھتا ہے، اور اللہ تو سب کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں، اللہ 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 بہت بڑے گنہگار ہیں. اللہ کہنا آسان ہوتا ہے، سننا آسان ہوتا ہے، اے اللہ ہم سب کو فرما بردار بنا دے، پیارے نبی سے محبت کرنے والا بنا دے. اے اللہ العالمین توحید کامل عطا فرما دے. اے اللہ پیارے نبی کے طریقے پہ چلنے والا بنا دے. اے اللہ یہ مجمع میں معلوم نہیں کون کتنا پریشان ہوگا، اللہ بہت سے لوگ اپنی پریشانی کسی کو بتا بھی نہیں سکتے، اپنا دکھ کسی کو نہیں بتا سکتے. اللہ سب کے دکھوں کو سکھ میں بدل دے، سب کے سیاحت کو حسنات میں بدل دے، سب کی پریشانیوں کو خوشی میں بدل دے. اللہ جو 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 اپنے گھر کے لائن سے، جو کاروبار کی لائن سے، جس لائن سے پریشانی، اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی عطا فرما دے. کہ اللہ اے اللہ اے اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما لے، جو کہا اسے قبول کر لے، اللہ سننے والوں کو قبول کر لے، کہنے والے کو قبول کر لے. اللہ ہماری بات کو ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اللہ جہنم سے بچا لے، اللہ جہنم سے بچا لے. اللہ بس افطاری کا وقت ہے، اللہ جہنم سے بچا لے. اللہ اگر رمضان میں ہمارا فیصلہ نہ ہوا تو کون سے مہینے میں ہوگا. اے اللہ خود جبرائیل نے فرمایا برباد ہوگا وہ مسلمان جسے رمضان کا مہینہ ملے اور اس کی مغفرت نہ ہوئے. ہمارے نبی نے اس پر آمین کہا. اللہ ہمیں معاف کر دے، اللہ رحم کر دے، کرم فرما دے، اپنے غضب سے بچا لے، اپنے قہر اور غصے سے بچا لے، اپنے اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے. اللہ کا آخری دعا مانگ رہے، اللہ ہمارے ماں ابا کی عمر میں برکت دے دے،
हमारी माँ बीमार है अल्लाह, बहुत सो की माँ बीमार है अल्लाह, खूब तंदुरुस्ती दे दे अल्लाह, माँ को चलता फिरता कर दे अल्लाह, माँ के कदमों के नीचे तो तूने जन्नत बिछाया है अल्लाह, जिनके अम्मा अब्बा चले गए अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, उनकी कब्र को रहमतों से भर दे, उनकी कब्र को जन्नत का बाग बना दे, उनकी कब्र में जन्नत की नेमतें लुटा दे अल्लाह, हमारे कहने को आने को सुनने को कबूल फरमा ले, जो मांगा वो भी दे दे, जो रह गया वो भी आता फरमा दे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भलाई मांगी आता फरमा दे, जितनी शुरूर से पनाह मांगी हम सब की हिफाजत फरमा दे। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाईन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आमीन या रब्बा।